चंदनक्यारी में पुराने राज्य खाद्य निगम गोदाम की तत्काल मरम्मत कार्य को लेकर विधायक उमाकांत रजक ने किया शिलान्यास। चंदनक्यारी प्रखंड परिसर में आज बुधवार को खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग द्वारा स्वीकृत पुराने राज्य खाद्य निगम गोदाम की तत्काल मरम्मत पार्ट 1, 2 एंड 3 कार्य का शिलान्यास किया गया है। समय लगभग 3:30 बजे विधायक ने कहा कि यह गोदाम मरम्मत कार्य क्षेत्र के खाद्य भंडारण व्यवस्था को सुदृढ़ करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। इसके पूर्ण होने से जन समस्या को खाद्यान्न वितरण की प्रक्रिया और अधिक पारदर्शी एवं प्रभावी होगी। इस अवसर पर विभागीय पदाधिकारियों, जनप्रतिनिधियों एवं स्थानीय नागरिकों की उपस्थिति से कार्यक्रम का माहौल उत्साहपूर्ण रहा है।